Istanbul, the city of diversity, the city of history. Istanbul opens its door for more than 14 million tourists every year, the city that everyone dreams to visit. Let's dive deep into the city and discover the secret of the magic that made Istanbul a destination for all travelers. Hello, assalamu alaikum everyone. Welcome to my YouTube channel. Inshallah sablok tiikongi, with you. As you see from the title also, today our topic is Istanbul. And in this video, we will discover Istanbul. So let's start our day with the breakfast in Ortaköy. While having your breakfast in Ortaköy, you can see the magnificent view of Bosporus Bridge and spiritual feeling of Ortaköy Masjid. दिन का आगाज हम स्टार्ट कर दिए विधकश ब्रेकफास्ट मैं आपको प्रेफर करती हूँ एकठाख्योई में आना है ज़रूर मॉर्निंग टाइम पे आ जाए आपको पहले चुर्की ब्रेकफास्ट कर लो उसके बाद एक कप ऑफ चुर्की टी लेके यही मज़े का व्यव देखा उसके बाद आप लोग ओठक्योई में क्या कर सकती है द फेमस पिक्चर स्पॉट इज़ ओठाख्य मस्जिद मैं आपको थोड़ा सा ओठक्योई मस्जिद की हिस्ट्री के बारे में भी पता हो उसका दूसरा नाम भी है मस्जिद ये जामी ओथमान का सुल्तान अब्दुल मेजिद ने ऑर्डर दिया है यह मस्जिद बनाने के लिए 1855 में यह मस्जिद कंप्लीट हो गया है एज लोकेशन बहुत मज़े का व्यू है इसकी अपोजिट में आपको एक्शन साइट मिलेगा ऑट मस्जिद की बहिर में आपको छोटी छोटी स्टॉल्स मिलेगा आप लोग उधेरी जाकर आपका फैमिली के लिए तुर्की की गिफ्ट खरीद सकती है

अभी तो आप बेशक से फेरी ले लें इसकी दार चलें चार चुटकी शीरे में आप लोग इसकी दार जा सकती हैं तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ सीमित लेना ना भूल जाओ क्योंकि आप लोग फेरी से फिजेंस को फीड कर सकती हैं और उसका मज़ा भी बहुत अलग होती है तो चल बेशक से इसकी दार पहुँचना तो दस मिनट लग जाती है आपको इसकी की सी साइड पे बहुत लोग नज़र आएगा वो लोग मोस्टली फिशिंग करती है कुछ लोग मछली खाने के लिए करती है कुछ लोग बस ज्यादातर एंजॉय के लिए पकड़ती है स्पेशली इस एरिया में सैटरडे संडे कैफेज में आप लोगों को बैठने के लिए जगह खाली नहीं मिलती है क्योंकि सब लोग फैमिली के साथ इधर टाइम स्पेंड करने के लिए आती है तुर्की की फेमस कैंडी वाला बई भी आपको यहीं पे मिलेगा ये कैंडी वाला उत्थमान एम्पायर की टाइम से इस टाइम तक बहुत मशहूर है मेरी पाचपन मुझे बहुत याद आ जाती है यही केंद्री देख के ये तो इस किदार की अभी हम पहुंच गया असली पॉइंट ज़्यादातर इस सीरिया में कपल्स लोग आ जाती हैं डेट इज़ मेडन थावर अभी ये मेडन थावर बहुत हिस्टोरिकल जगह है आप लोग मेडन थावर के अंदर देखने के लिए फेरी पकड़ के जा सकती है मैंने अभी तक एक्सपीरियंस नहीं किया अगर एक्सपीरियंस करूँगी दूसरा वीडियो में मैं आपको दिखा देती हूँ नाउ लेट्स गो टू द बीटिंग हार्ट ऑफ इस्तांबुल व्हिच इज थ हम इस फेरी पे अभी थक जाएंगी ट्रेन पे गया में अगर मैं आपको कहती मुझे इस्तांबुल में एक ही जगह बताओ और सबके जहन में एक ही जगह आएगा वो भी तकसीम ये जगह है थ्रिस का मीठा पॉइंट है तकसीम में लाइफ बड़े बजे की बात स्टार्ट होती है तुर्की का सबसे मशहूर मिठाई अपना नाम सुना होगा जरूर वो भी बाकलावा है हम ये eats नॉर्मली बना देती हैं बनाना बहुत मुश्किल होती है लेकिन खाना भी इतना मजे का होती है अगर बाकलवा खाएंगे तो जरूर उसके साथ आप लोगों ने एक कप चाय पीना है यह तो जरूर है इट्स नॉट एन रोल इस स्ट्रीट की कॉर्नर्स में आपको छह डोनर वालों दुकान मिलेगा ये दुकान भी साथ कंपटीशन में करती है तुर्की में अगर आएंगी और अगर आप लोगों ने दोनों नहीं खाया यही सोच ले कि आप लोगों ने तुर्की अभी तक विजिट ही नहीं किया सही से ये इस्तांबुल की फेमस स्ट्रीट है इस्तिकलाल स्ट्रीट आपको इसका नाम ज़रूर सुना होगा ये स्ट्रीट टोटल 1.4 किलोमीटर है अगर चाहती है पैदल चले, अगर चाहती है थ्राम ले ले, लेकिन पैदल चलने का मज़ा बहुत अलग होती है क्योंकि ये सिटी फुल ऑफ इंजॉयमेंट है और इधर आपको बहुत ही मज़ा मिलेगा इधर आपको शॉपिंग भी कर सकती है अगर चाहती है दोस्तों के साथ कैफे में चले और बस चलना चाहती है गलत थावर तक आप चले जा सकती है आपको म्यूजिक ग्रुप्स मिलेगा छोटी कॉन्सर्ट लोग करती है और लोग इसको सुन के वीडियो रिकॉर्ड भी करती है आप उसका थोड़ी सी दे के उनको भी इधर सपोर्ट कर सकती है आइसक्रीम अस्तर आपके साथ वो लोग बहुत ज्यादा खेलती है आइसक्रीम देने तक ये चार दोस्त भी ठीक बनाने की कोशिश में है इस्तांबुल में हर मजहब की लोग आती है और आपको इस्तांबुल में हर मजहब के लोग भी मिलेगा क्योंकि इस्तांबुल पहले के अंदर था इसलिए चर्च भी मिलेगा आपको आप लोग ये चर्च में जाकर विजिट कर सकती हैं अभी भी क्रिश्चियंस के लिए इबादत के लिए भी ओपन है ये हमारी तकसीम में फाइनल डेस्टिनेशन है स्टंबुर्ग देयर इज ए मीट अबाउट द गलत तस्वीर अगर आप आपकी बॉयफ्रेंड के साथ थप ऑफ द गलत तस्वीर में जाती है ना इट मींस दैट आपका शादी उसी बंदे से होती है आप लोग फिक्र ना करें मैं मेरी मिया के साथ ट्राई किया तो हमारी उसकी बात शादी हो गया अगर आप लोग जाना चाहती है जरूर चले एट मैं आपको एक पिक्चर का ऑप्शन भी दे सकती हूँ अगर आप लोगों ने गलता थावर आया इसी गली में आपका पिक्चर खेच सकती है नाउ लेट्स गो डिस्कवर ऑल दस्ट एंड एशं मॉस्क दैट इज सोफिया एंड ब्लू मॉस्क हजो सोफिया की बहुत लंबा कहानी है पहले बजन थैन एम्पायर की टाइम पे चर्च था जब फातिह सुल्तान महमेद ने 1453 में इस्तांबुल ने कंक्यूर किया उसने मस्जिद में कन्वर्ट किया 1924 में मुस्तफ़ा कमाल अथर्क ने डिसीज़न में म्यूजियम में कन्वर्ट किया एट द एंड तुर्की का प्रेसिडेंट रज थी 24 जुलाई 2020 में दोबारा मस्जिद में कन्वर्ट किया ब्लू मॉस्क असली नाम सुल्तान अहमद जामी मैंने काफ़ी ज़्यादा सोचा आप लोगों ने क्यों ब्लू मॉस्क कहती है फिर बाद में मुझे यह पता चल गया क्योंकि इस मस्जिद के अंदर टोटल ट्वेंटी थाउजेंड ब्लू थेल मिलती है इसलिए उसका इंग्लिश का नाम ब्लू मॉस्क है ओथम की टाइम पे सुल्तान अहमद ने ऑर्डर दिया यही मस्जिद बनाने के लिए हमने अंदर गया लेकिन अभी कंस्ट्रक्शन चल रहा था आप लोगों को इधर बहुत ज्यादा सुकून मिलेगा स्पेशली इधर वेट करके ऐजान को सुनने में जब विंटर आती है स्ट्रीट में आपको ये साले वाला स्टॉल्स मिलेगा ये असली तो दूध से बनती है और उसकी ऊपर भी सिनेमन पाउडर से तो तुर्की में आना है विंटर्स में स्पेशली जरूर यही साले पी के चले जाए फाटी के एरिया में मोस्ट रेस्टोरेंट्स में आंटी खिड़की बनाती है हैंड और फ्रेश फ्रेश आप लोग खा सकती है आलू वाला खीमा वाला और स्पेनिश वाला होती है कौन सा वाला आपका अच्छा लगता है तो वही खा लो नाउ लेट्स गो वेट जेम्स बॉन्ड शट हिज स्काईफॉल मूवी कपल उच्चारोन एज नोन एज ग्रैंड बजार ग्रैंड बाजार इन तुर्किश लैंग्वेज हम कहती हैं कपल उच्चारे बहुत पुराना हिस्टोरिकल बाजार है हाथी सुफा महमद ने ऑर्डर किया ये बाजार बनाने के लिए एंड 1455 में इस बाज़ार का कंस्ट्रक्शन खत्म हो गया अगर आप लोग एज ए टूरिस्ट इधर आ गया बहुत ही थी चीज़ें आपको इधर मिलेगा स्वीट ज्वेलरी लाइटिंग, क्लोथिंग, गोस इवन तुर्की की ट्रेडिशनल चीज़ें भी आपको इस बाज़ार में मिलेगा आप लोग आपका फैमिली के लिए इधर शॉपिंग कर सकती हैं बट इधर रेट थोड़ा सा ज़्यादा है इसलिए कुछ खरीदने से पहले बार्गेनिंग करते हैं ट्रंप लेकेमिन जान एमिन में मेन पॉइंट इज स्पाइस बाजार अब जब बाजार पे एंट्री होती है ना पूरे स्पाइसिस का फ्रेगरेंस आती है इधर आपको हर किस्म की स्पाइसेस एंड तुर्की स्वीट एंड ड्राई फ्रूट्स मिलेगा ये भी हमारी ड्राई मीट है हम इसको कहती हैं फिल्म काफ़ी महंगा है इसलिए हम नहीं खरीद सकती है शॉपकीपर्स इधर बहुत अच्छा है वो लोग बहुत फ्रेंडली हैं और पूरे दुकान में वो आपको चुर्कश टी एंड चुर्किश डिलाइट ऑफर करती है तो ज़रूर ही खा लें अगेन आप लोगों ने एम तक आया और एमिन मैदान में आपको सफीर बई मिलेगा वो पाकिस्तानी है इधर ही कौन सेल करती है अगर इधर आया जरूर सफीर बई से मिलके चले जाए अगर आपने ये वीडियो एंड तक वॉच किया बहुत बहुत शुक्रिया हमने काफ़ी ज़्यादा इस वीडियो में एफर्ट किया अगर आप लोगों ने वीडियो अच्छा लगा जस्ट हमको सपोर्ट करके और वीडियो का कमेंट करके एंड लाइक कर दो इन नेक्स्ट वीडियो में दूसरा सिटी में हम मिलेंगे उस टाइम तक आपको ख्याल रखें खुदाफिज